الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى الحمد لله الذي خلق الخلائق بإرادته ودح الأرض بمشيته واستوى على العرش بقوته اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون وقال تعالى والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم ألا فاعملوا وأنتم من الله على حذر واعلموا أنكم معروضون على أعمالكم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم آپ حضرات کے ہاں یہ دستور ہے جس کو بلایا جاتا ہے اس کے لیے خطبہ استقبالیہ ہوتا ہے وہ عام طور پہ ایک میٹھا زہر ہے جو اس بیچارے کو پلا دیا جاتا ہے اس کی حیثیت سے بڑھ کر اس کا تعارف کرایا جاتا ہے اس کی حیثیت سے بڑھ کر اس کی تعریف کی جاتی وہ پھر یہ سمجھنے لگتا ہے شاید میں واقعی ایسا ہی ہوں پھر وہ اللہ کی نظروں سے گرنا شروع ہو جاتا ہے اس لیے میں یہ ایک بات تو آپ سب حضرات کی خدمت میں عرض کروں گا آج تو اللہ کو کوئی نہیں جانتا میں کون ہوں جسے ہر کوئی جانتا ہے کہ مولانا طارق جمیل تعارف کے محتاج نہیں میں تو ایک گندے نطفے سے بنا ہوا انسان کل کو مٹی آج بھی مٹی مٹ جانے والی شے آج کی دنیا تو ایسی غفلت کی دنیا ہے کہ اللہ کو ہی کوئی نہیں پہچانتا اس وقت تو اللہ بھی محتاج تعارف ہو چکے ہیں محتاج کا لفظ میرے آپ کے لیے نا کہ اللہ کی ذات کہ اللہ تو ہر چیز سے پاک ذات ہے لیکن جو اس کو مانتے ہیں آج وہ بھی اللہ کو نہیں جانتے کہ اللہ کون ہے تو میں اور آپ تو بڑے چھوٹے انسان ہیں ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے تعارف ضرور کروایا جائے پر بڑے نپے تلے الفاظ کے ساتھ جس سے اگلے کا مزاج خراب نہ ہو بلکہ وہ بھی اپنی حیثیت میں رہے اپنے دائرے میں رہے ہمارے استاد صاحب رحمت اللہ علیہ جن سے بخاری پڑھی وہ فرمایا کرتے تھے علم کی دو قسمیں ہیں ایک وہ جو کسی کے ذریعے سے حاصل ہو اس کو کہتے ہیں حصولی حاصل ہوا ایک وہ جو میں خود جانتا ہوں اسے کہتے ہیں وجودی وزن میں وجودی علم کی طاقت حصولی علم سے زیادہ ہوتی ہے ایک چیز میں خود دیکھ رہا ہوں ایک بتا رہا ہے دونوں میں فرق ہے شنیدہ کیبون مانند دیدہ یہ ایک فارسی کی مثال ہے اسی کو عربی میں لیس الخبر کالمعاینہ دیکھا سنا برابر نہیں ہے تو علم وجودی کی طاقت حصولی سے زیادہ ہوتی ہے سوائے ایک جگہ کے جب آدمی کی تعریف ہوتی ہے ان چیزوں کے ساتھ جو اس میں نہیں ہیں تو وہ وہاں بیچارہ دھوکا کھا جاتا ہے وہ سمجھتا ہے یہ جو کہہ رہے ہیں نا ٹھیک ہی کہہ رہے ہیں حالانکہ وہ اچھی طرح جانتا ہے کہ میں ایسا نہیں ہوں جیسا یہ کہہ رہا ہے لیکن تھوڑی دیر کے لیے اس پر بھی ایک نشہ طاری ہو جاتا ہے واقعی ایسا ہی ہوں تو اس لیے میں نے یہ عرض کیا کہ
कि आप लोगों की तो मजबूरी, आपके पास अफसरान आते हैं, उनकी तारीफ ना करो तो फिर वो आपको कोई डोनेशन नहीं देंगे, उनको आप बढ़ा चढ़ा के अरस्तू ना बनाओ, जाली नूस ना बनाओ। ये वो पिछले दिनों ना जब वो हुकूमत ने तालीम मैट्रिक तक मुफ्त का ऐलान किया, तो मैं सियालकोट में हमारी जमात गई थी, तो वहाँ चौकिंग हुई थी दीवारों पर, वक्त का सर सैयद परवेज इलाही। मैंने कहा भाई इससे बड़ी बेइज्जती सर सैयद की और नहीं हो सकती। जिस आदमी ने तन मन धन कुर्बान कर दिया उम्मत को किसी रुख पर लाने के लिए और उस गर्दाब से निकालने के लिए कि या कुछ दुनिया को भी समझने वाले बने। एक नवाब साहब के पास गए चंदा मांगने, वो थे मुखालिफ उनके, तो उन्होंने तमस्सुर और ठट्ठे के तौर पर अपने पुराने जूते उनको डब्बे में पैक करके दे दिए कि आइए आपकी स्कूल के लिए चंदा है। वो ले गए अलीगढ़, खोल के देखा तो पुराने जूते, तो उन्होंने उसको बाजार में फरोख्त किया, वो कुछ चार आने आठ आने के बिके, वो जमा करके रसीद काट कर लेटर में डाल के भेज दी कि आपने जो हमें चंदा दिया था वो हमने बाजार में बेचा, उसके इतने पैसे हमने वसूल पाए, उसकी रसीद आपकी खिदमत में पेश कर रहा। जो आदमी ऐसे जलील हो के किसी किनारे पहुंचाओ, वक्त का सर सैयद परवेज अली, मैं कहूं इससे बड़ी बेइज्जती आज तक सर सैयद की नहीं हो सकती। तो खैर ये हमारे मौजू की बात नहीं थी, लेकिन मुझे अपनी जान भी तो बचानी है ना। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक जहन दिया है। इस वक्त जहन ये है कि हम अपनी मेहनत का कमाते हैं, मेहनत का खाते हैं, जो कमाते हैं जो मर्जी करें, ये एक जहन जिसको हम सरमायादारी का निज़ाम कहते हैं। ये 1925 में एक शख्स पैदा हुआ था वहाँ ग्लासगो का, उसने ये नज़रिया दिया था, उसने किताब लिखी थी द वेल्थ ऑफ नेशन, तो उसमें उसने ये नज़रिया दिया था कि आदमी को कमाने में आज़ाद होना चाहिए, जो जैसे मर्जी कमाए, इससे माल की दौड़ लगेगी और लोगों के पास सरमाया वाफिर हो जाएगा। एडवर्ड स्मिथ उसका नाम था। इसके मुकाबले में एक नज़रिया था जो कार्ल मार्क्स ने दिया कि सब कुछ नेशन का है, हुकूमत का है, किसी का कोई हक कोई नहीं, हुकूमत उसको सही तौर पर तकसीम करेगी। ये दो गलत नज़रिए दुनिया में चले, एक ख़त्म हो गया, एक करीबुल मर्ग है, ख़त्म होने पर है। इस्लाम इसके बीच में लाता है, वकान बैन ज़ालिका क़वामा, वो दरमियान में लाता है, वो मिल्कियत अल्लाह की साबित करता है, न मेरी न हुकूमत की, अल मुल्कु लिल्लाह। हमारे नबी जब सुबह उठते थे ना, तो आप एक दुआ मांगा कर सुबह उठते, असबहना व असबह अल मुल्कु लिल्लाह वल किब्रिया वल अज़मतु लिल्लाह वल खल्क़ वल अम्र वल लैल वन नहार वमा सकना फीहिमा लिल्लाह वहदा, اللهم اجعل اول هذا النهار صلاحا واوسطه فلاحا واخره نجاحا اسالك خير الدنيا والاخره يا ارحم الراحمين। हमारे नबी ने जो हमें दुआएं सिखाई हैं वो भी मौजजात नबूवत में से हैं, कि इतने खूबसूरत उसलूब में अल्लाह से बात करना और मुख्तसर कलिमात में सब कुछ मांग लेना, ये सिर्फ नबी सिखा सकता है और कोई नहीं सिखा सकता। तो सुबह उठते ही क्या एतराफ़ अबूदियत है, अबदियत है, असबहना व असबहल मुल्क लिल्ला, मेरे रब सारी कायनात जिस पर दिन चढ़ रहा है वो तेरी ही है, सारी अजमतें जलाल व किबरिया वो तेरे लिए है, सारी मखलूक सारा कुछ वो तेरा ही है, जमीन आसमान जो इसके दरमियान है वो सब कुछ तेरा है, जब सब कुछ तेरा है मैं तेरा मोहताज बनकर तुझसे सवाल करता हूं, या अल्लाह इस दिन का अव्वल वो फलाह बना दे और इसके दरमियान को सलाह बना दे, इसके आखिर को नजात बना दे। ये तसव्वुर हमें
अल्लाह की तरफ से मिला है कि जो कुछ मेरे पास है वो बतौर इस्तेहकाक नहीं बतौर इम्तिहान है। ये दो लफ्जों में रास्ते जुदा हो जाते हैं। मेरे पास जो कुछ है बतौर इस्तेहकाक नहीं बतौर इम्तिहान है। जो कुछ मिला जिसको मिला, देने वाला कोई और है और दिया जा रहा है उसके इम्तिहान के लिए, और अनकरीब ये उससे वापस ले लिया जाएगा और फिर उसको एक बहुत बड़ी अदालत में पेश किया जाएगा। फिर वहां उसके अच्छे और बुरे आमाल को तोला जाएगा, फिर उस पर या हमेशा के लिए जन्नत का फैसला होगा या हमेशा के अजाब और जहन्नम का फैसला होगा। हमें ये बुनियाद दी गई है, हम इस पर अपनी जिंदगी की इमारत को तामीर करते हैं। वो बादशाह वक्त भी है तो अगर वो दीन को समझता है तो वो कभी ये दावा नहीं करेगा कि मुल्क मेरा है। ये दावा फिरौनी जहन के लोग करते हैं, अलैस ली मुल्क मिस्र वहादिह अनहार तजरी मिन तहती अफला तुबसरून, मिस्र मेरा है, नहरें मेरी हैं, मैं जो चाहे मर्जी करूं। इसके बदले में जिसको अल्लाह ताला ईमान की दौलत देता है वो कहता है मुल्क अल्लाह का है, मैं तो अमानतदार हूं, हुकूमत अल्लाह की है, मैं तो अमानतदार हूं, मैं तो इसमें खयानत नहीं कर सकता। उमर बिन अब्दुल अजीज के बच्चों ने मां से कहा कपड़े चाहिए, ईद आ रही, उन्होंने खाविंद से कहा, और उमर बिन अब्दुल अजीज तीन बर आजम पर हुक्मरान हैं, मैं बैतुल माल ऐसा भरा कि ना बाद में कभी भरा ना पहले कभी भरा। तो उन्होंने बीवी ने अर्ज किया कि बच्चे कपड़े मांग रहे हैं, तो उन्होंने फरमाया मेरे पास तो पैसे कोई नहीं। इससे पहले खुलफा ने खजाने को इस्तेमाल किया जैसे चाहा, उन्होंने अपना समझ लिया था, धोखा खा गए। एक ईमान वाला आया, अल्लाह से डरने वाला आया, उसने कहा अल मुल्क लिल्लाह का फातिमा, ये तो दौलत मेरी नहीं है, ये तो अमानत है, मेरे पास पैसे नहीं, मैं कपड़े कहां से लेकर दूं। बीवी ने कहा अगले महीने की तनख्वाह एडवांस लो, मैं उससे कपड़े सी लूंगी, रोटी का खर्चा मैं घर बैठे मजदूरी करके निकाल लूंगी। चलने गए, हां ये मैं कर सकता हूं। तो उन्होंने अपने खजांची को बुला के फरमाया कि हमें अगले महीने का खर्चा, अगले महीने की तनख्वाह हमें एडवांस दे दी जाए। तो खजांची ने कहा अब मुझे अगला महीना जिंदा रहने की जमानत दे दे, मैं आपको तनख्वाह दे देता हूं। तो वो चुप करके वापस आ गया और अपनी बीवी से कहा फातिमा, ये फातिमा अब्दुल मलिक की बेटी है, ये औरत दुनियावी निस्बत के लिहाज से इस जैसी मुअज्जज खातून दुनिया में आज तक नहीं आई, आइंदा कोई आ जाए तो पता नहीं, आज तक दुनियावी निस्बत के लिहाज से इस खातून जैसी कोई औरत नहीं पैदा हुई। इसका दादा बादशाह था, इसका बाप अब्दुल मलिक बादशाह था, इसके चार भाई वलीद सुलेमान यजीद हिशाम चारों बादशाह बने, इसका खामिद उमर बिन अब्दुल अजीज वो बादशाह बना। ये औरत सात निस्बतों से शाहजादी थी, दादे से लेकर बाप चार भाई खामिद, ऐसी निस्बत की औरत आज तक नहीं पैदा हुई। उसे फरमाया फातिमा बच्चों से कह दो कि तुम्हारा बाप कपड़े लेके नहीं दे सकता, अल मुल्क लिल्लाह, मुल्क अल्लाह का है। जब ईद मिलने के लिए खानदान के लोग आए, बनू उमैया बड़े जोरदार लोग गुजरे, तो जब लोग आए तो खानदान के लोग आए तो बच्चे भी मिलने के लिए आए, तो उनके वही खस्ता हाल कपड़े थे, तो उमर कहने लगे बेटो तुम्हें आज सदमा तो होगा कि तुम्हारे बाप ने तुम्हें कपड़े लेकर नहीं दिए, और आज तुम औरों के सामने खड़े होने में कुछ सुबकी महसूस कर रहे हो। तो उनके बेटे ने कहा अब्दुल मलिक ने कि नहीं अब्बाजान, आज हम इज्जत महसूस कर रहे हैं कि हमारे बाप ने खयानत नहीं की, हम आज इज्जत महसूस कर रहे हैं, हमारे बाप ने खयानत नहीं की। तो ये नजरिया इस्लाम है कि मुल्क अल्लाह का है, जो कुछ देता है अल्लाह देता है और वो बतौर इम्तिहान देता है, और हम इसमें अमीन हैं, हम इसमें अमीन हैं, और इसको हम ऐसे इस्तेमाल करेंगे जैसे अल्लाह चाहता है, हम इसे ऐसे इस्तेमाल नहीं कर सकते जिससे मेरा अल्लाह नाराज हो या अल्लाह का रसूल नाराज हो,
और उसके सामने मुझे शर्मिंदगी उठानी पड़े। इसी को इस आयत में बयान किया गया, अफरईतुम मा तहरुसून, ये जो तुम रिसर्च कर रहे हो, अअंतुम तज़रउनहु अम नहनु ज़ारउन, ये तुम्हारा अल्लाह तुम्हें राहें सुझाता है कि तुम अपनी ताकत से करते हो। ये वही नजरिया कि जो कुछ है अल्लाह का, भाई हमारी कोशिश है, हमारी कोशिश है इसको बराबर करने वाला, इसको फल देने वाला वो अल्लाह है। अअंतुम तज़रउनहु, बोलो तुम हो ये ज़रात करने वाले, अम नहनु ज़ारउन, या हम हैं ज़रात करने वाले। इन्ना अल्लाह फालिकुल हब्ब वन नवा, किसी साइंसदान में ये ताकत है कि जमीन में पड़े हुए दाने को फाड़ के दिखा दे, किसी में ये ताकत है कि वो जड़ों को अपने हुक्म के साथ चलाना शुरू करे, तने को अपनी ताकत से उठाना शुरू करे, किसी में यह ताकत है कि वो जमीन की रगों से गजा को समेट कर दरख्त को पहुंचाए और फिर उसके अंदर रंग भरे, उसके अंदर जायके भरे, उसके अंदर मिठास भरे और उसके अंदर तासीरात को भरे, उसके ऊपर छिलके को लाए, किसी को काशों में भर दे, किसी को दानों में भर दे, किसी को में गुठली बना दे, किसी को बिन गुठली के बना दे, किसी में मिठास डाल दे, किसी में खटास डाल दे। तो आसमान वाला दावा कर रहा है, लौ नशा उलजअलनाहु हुतामा, मैं चाहूं तो तुम्हारी खड़ी खेतियों में से फल खींच दूं और खड़ी को भूसा बना दूं। फजल तुम तफक्कहून, बैठे बातें करते रह जाओ। इन्ना लमुग्रमून, अरे कर्जे चढ़ गए भाई, बल नहनु महरूमून, बल्कि सब कुछ छिप गया, मूल ही गया। तो ये हमें नजरिया कुरान देता है कि हम जो कुछ करते हैं वो अल्लाह की अमानत है, ताईद रब्बानी शामिल हाल है, अल्लाह का हम साथ है, तब ये कदम हमारे उठते हैं। इस नजरिए वाले की तहकीक और रिसर्च पर भी वही कुछ होता है जो एक काफिर की रिसर्च पर होता है। तो फर्क क्या है इस नजरिए के साथ अय्यूब रिसर्च आना और अल्लाह के इनकार के साथ किसी लेबोरेटरी में जाना? नतीजा तो दोनों को अल्लाह दे देता है, उसको भी दे देता है, उसको भी दे देता है। तो लेकिन इसका फर्क क्या है? इसका फर्क पड़ता है अमली जिंदगी में कि जो आदमी अपना सब कुछ करके चलता है फिर वो आजाद होके चलता है, वो अपनी तरतीब जिंदगी में ना अल्लाह को पहचानता है ना उसके रसूल को पहचानता है, और जो इसे अल्लाह की अमानत समझ के चलता है उसकी तरजीहात तब्दील हो जाती, वो अल्लाह उसके रसूल को सामने रखकर चलता है और वो आखरत में जवाबदेह होने के एहसास से चलता है। ये दो सोच तरजीहात को तब्दील कर देती है, उनकी सोच और तरफ चली जाती है, वो हिर्स व हवस के बंदे बन जाते हैं, अल्लाह उसके रसूल से गाफिल हो जाते हैं। ये कदम कदम पे लरज लरज के चलता है, कांप कांप चलता है। ये अमली जिंदगी में फिर ये नजरिया ताकतवर बन के इंसानियत को सही रुख पर लाता है। जो आपके डॉक्टर साहब ने फरमाया कि हम जिल्लत व पस्ती का शिकार हैं, वजह दीन से दूरी है, दीन से दूरी की वजह नजरियात कमजोर हो चुके हैं, तसव्वुरात की दुनिया में अल्लाह नहीं बस रहा, अल्लाह का रसूल नहीं बस रहा, जन्नत और जहन्नम का तसव्वुर मौजूद नहीं है, इसलिए कदम बहक गए, रास्तों से भटक गए, तरतीब सारी उल्टी होके रह गई। तो अल्लाह ताला हमें यह ज़हन देता है, तुम उगाते हो कि अल्लाह उगाता है, जहां आपकी सारी ज़राअत फेल हो जाए। अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को उनकी मां लेकर आई, या रसूल अल्लाह आपका बच्चा है आपकी खिदमत करेगा, इसके लिए दुआ कर दो। तो आपने फरमाया अल्लाहुम्मा बारिक लहू फी उम्रिही व मालिह, अल्लाह इसके माल में उम्र में बरकत दे दे। तो अनस रजी अल्लाह तआला फरमाया करते थे कि अल्लाह ताला ने मुझे इतनी जिंदगी दे दी कि अब मैं जिंदगी से तंग आ गया, अल्लाह के नबी ने लंबी उम्र की दुआ दी। और सारी दुनिया में खजूर का फल साल में एक दफा फलता है, खजूर का दरख्त, लेकिन अनस रजी अल्लाह तआला का बाग साल में दो दफा फल देता था, वो गर्मी में भी फल लेता था, सर्दियों में भी फल लेता था। ना टेक्नोलॉजी थी, ना साइंस, ना कुछ, सिर्फ अल्लाह के नबी की दुआ थी कि या अल्लाह इसके रिस्क में बरकत आता फरमा। तो उनके फल साल में दो दफा आते थे,
वो खजूर तो वैसे ही बहुत देर के बाद फल लेती है। सलमान फारसी आए, या रसूल अल्लाह आजादी तो मिली पर ना मिलने के बराबर का, क्यों? का वो यहूदी ने कहा है 100 पौधे खजूर के लगाओ, जब वो फलदार हो जाएं तब तुम्हें आजाद करूंगा। अब खजूर जल्दी फल लेने में आ जाती है, वो तो वही दौर था जो पुराने जमाने की खजूरें थी जो चल चल चढ़ चढ़ कोई 10 साल के बाद फल देना शुरू करती थी, तो मेरी आजादी तो फिर ना होने के बराबर। अच्छा चलो मुझे ले चलो। 3-4 साल पहले वो जगह मैं देखने गया था जहां वो बाग था, उन्होंने बाड़ लगाई हुई है उसके चारों तरफ, बाग तो नहीं है वह खाली जगह पर है वहां मौजूद। तो आपने खजूर उठाते और लगा देते, खजूर उठाते लगा देते, साल के अंदर अंदर सारी खजूरें बढ़ के फल देने लगे। सिर्फ एक साल में एक खजूर अटक गई। कहा या रसूलल्लाह एक खजूर नहीं अटकी। कहे क्या हुआ? तो हजरत उमर बोले या रसूलल्लाह वो मैंने लगाई थी, कहा तेरा फल तूने क्यों लगाई थी? फिर आप तशरीफ ले गए, फिर आपने अपने हाथ से लगाया, साल के अंदर वो फलदार हो गई। अब यहां सारी साइंस भी फेल है, टेक्नोलॉजी भी फेल है। अअंतुम तज़रऊनहु अम नहनु ज़ारिऊन, तुम उगाते हो कि तुम्हारा अल्लाह उगाता है, तुम ज़राअत करते हो कि तुम्हारा अल्लाह करता है। ज़राअत को पानी के साथ जोड़ा है तो अल्लाह ताला फरमाया अफ़रईतुमुल मा अल्लज़ी तशरबून अअंतुम अनज़लतुमूहु मिनल मुज़्नि अम नहनुल मुनज़िलून, ये पानी तुम बारिश का बरसाते हो कि तुम्हारा अल्लाह बरसाता है। बारिश ना हो तो आप मुझसे ज्यादा जानते हैं कि जमीन का पानी दरियाओं का पानी वो तासीर नहीं रखता जो अल्लाह ने बारिश के पानी में तासीर रखी। जिंदगियां जिंदगियों को जिंदगी मिल जाती है। वतरल अर्द हामिदा वतरल अर्द खाशिया, दो लफ्ज कुरान इस्तेमाल करता है। जमीन को देखो वो ऐसे फटी पड़ी होती है, हामिदा, उसका जाहिर खत्म हो चुका होता है। वतरल अर्द खाशिया, अंदर बाहर से जमीन बर्बाद होती है। तो फिर एकदम अल्लाह ताला आसमान से पानी बरसाता है। जब आसमान से पानी उतरता है एहतज़त वरबत व अंबतत मिन कुल्ले ज़ौजिन बहीज, तो बारिश से जमीन वजद में आ जाती है, रक्स में आ जाती है। एहतज़त जैसे खुशी से लोग झूमने लगते हैं, ऐसे जब तुम्हारा रब आसमान से बारिश बरसाता है तो जमीन खुशी से झूमने लगती है कि अल्लाह ताला उसमें वो कुछ उतारता है जो इंसान के बस में नहीं है। तो ज़रात के नीचे पानी को अल्लाह ताला लेकर आए कि ये तुमने उतारा कि तुम्हारे रब ने उतारा। लो नशा उजालना हो उजाजा, अगर मैं चाहूं तो दुनिया के सारे मीठे पानी को कड़वा कर दूं तो फिर क्या करोगे, कहां से लाओगे पानी? तो आजकल तो टेक्नोलॉजी का दौर है ना, कोई कह सकता है कि हम प्लांट लगा लेंगे मीठा बनाना शुरू कर देंगे, पानी मीठा शुरू कर देंगे। तो इसी जहन के लिए अल्लाह ताला ने एक आयत और उतारी हुई है, कुल अरअईतुम इन असबहा माउकुम गौरा फमन यातीकुम बिमाइन मईन, मुझे बताओ जब मैं तुम्हारा पानी ही खत्म कर दूं तो कहां से लाओगे? वैसे ही खत्म कर दे। इन असबहा माउकुम गौरा, एक किला फतह नहीं हो रहा था मलिक शाह के जमाने में, लंबा जमाना गुजर गया, किला नहीं फतह हुआ, पहाड़ी पर था। एक सुबह उठे तो सारे शहर वालों ने सफेद झंडे लहराए हुए दरवाजे खोल दिए। क्या हुआ भाई? रात को निजामुल मुल्क जो वजीर था, वजारत के लिहाज से शोहरत पाने वालों में इस्लामी तारीख में निजामुल मुल्क का नाम क्यामत तक रहेगा, बहुत आला दर्जे की सिफात का हामिल और ऐसी वजारत की कि आज तक उसकी मिसालें दी जाती हैं, वो सालारे लश्कर था। जब वो तंग आ गया ना तो उसने रात को उठ के दुआ की, या अल्लाह हमसे नहीं फतह हो रहा, तू रास्ता खोल दे। सुबह किले के दरवाजे खोल के लोग नीचे उतर आए, कहा जी हम हथियार डालते। क्या हुआ? कहा रात रात में सारे शहर का पानी खुश्क हो गया, एक कतरा पानी कोई नहीं, एक बूंद पानी कोई नहीं। धंस इन असबहा माउकुम गौरा, पानी को धंसा दूं कहां से लाओगे? और धंसे को निकाल दे। हुदैबिया पर जब पहुंचे 1400 आदमी, कुआं खुश्क, वो पानी खत्म, वो तो हादसा पेश आ गया कि उन्होंने अंदर जाने से रोक दे, वो तो मक्के जाने की तैयारी कर कर आए थे, रास्ते में रोक दिए गए, पानी खत्म हो गया। तो या रसूल अल्लाह पानी खत्म है क्या करें? तो आपने कहा कोई थोड़ा बहुत हो तो लाओ। तो एक आदमी थोड़ा सा पानी लेकर आया, तो आपने मुंह में डाल के
खुश्क कुएं में कुली की तो कुएं का पानी उबलता हुआ बाहर उठता उठते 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 ऊपर तक आ गया। खुश्क को उठा दिया, खड़े को धंसा दिया, एक शख्स जा रहे अबुल हसन नाम मुझे पूरी तरह याद नहीं, रास्ते में थे जंगल में, प्यास लगी, पानी की तलाश में कुएं पर पहुंचे, देखा तो पानी नीचे, तो उन्होंने अपने मोजे को उतारा, जूते को उतारा, वो लंबा जूता होता था, उसको पगड़ी से बांधकर नीचे लटकाया, नीचे लटकाया तो पानी नीचे था, वहां तक जूता नहीं जा सका, तब परेशान होकर बैठ गए, अब क्या करो, प्यास से जान जा रही। इतने में एक हिरन दौड़ता हुआ आया, उसने आकर तेजी के साथ पहले यूं नीचे नजर दौड़ाई तो पानी बहुत नीचे, फिर सीधा ऐसे आसमान को देखा, ऐसे यूं देखना था कि पानी फव्वारा मारता हुआ मंडेर के साथ आके लग गया। तो उसने पिया, इन्होंने भी पिया, तो इनको दिल में ख्याल आया, ये क्या चक्कर है, ये जानवर इसके लिए इतना इकराम और मैं इंसान और ईमान वाला, मेरे लिए तो ये हुआ नहीं, जानवर के लिए ये हो गया। तो एक आवाज सुनी तो रस्सी और डोल के सहारे ढूंढता रहा, उसने सीधा अपने रब को पुकारा, अल्लाह पुकारने वालों की ऐसे ही सुनता है। तो ये चीज हमें एक रास्ता देती है कि हमारे सोच के तहकीक के तरतीब के अंदाज और हैं। अल्लाह ताला जिन चीजों को हमारे ऊपर लाजिम करेगा उन्हें हमें करना होगा। नमाज अजान के बाद भी डॉक्टर साहब दफ्तर में बैठे हों, रिसर्च कर रहे हों, तो ये सारी रिसर्च जहर हलाहल है, अब इसका इंसानी खिदमत से ताल्लुक खत्म हो चुका है। अल्लाह की निदा के बाद भी तहकीक चल रही हो, अल्लाह की सदा के बाद भी दफ्तर चल रहा हो, तो ये सारी बरकतें अपने साथ लेके चला जाएगा। अब हमारे लिए हुक्म है बंद बंद, मस अजान बाहर देने का हुक्म है, मस्जिद के अंदर अजान देना मकरूह है। बाहर बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु मस्जिद के साथ एक कोठा था, एक साहबी का घर था, उसकी छत पे चढ़ के अजान दिया करते थे कि अजान बाहर की जिंदगी को मुअत्तल करने के लिए है और मस्जिद की जिंदगी को आबाद करने के लिए है। हय्या अला सलाह के बाद अब ना कोई दुकानदार, ना कोई ताजर, ना जमींदार, ना कोई मर्द, ना कोई औरत, जो जहां पर है उसे हुक्म है कि हाथ उठा ले और चले उस रब की तरफ जो कह रहा है हय्या अला सलाह, आओ नमाज की तरफ। यहां क्या मिलेगा, यहां तो हम बहुत कुछ काम कर रहे हैं, लोगों की खिदमत कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, यहां क्या मिलेगा। तो इस सवाल का जवाब अगले दो जुमलों में दिया गया, हय्या अलल फलाह, आओ यहीं से कामयाबी मिलेगी। मैं चंद दिन पहले गया था, जरा यूनिवर्सिटी वाइन को किस्सा सुनाया था, इब्ने सीना रहमतुल्लाह अलैह, वो तिब की दुनिया में यानी नबी कहलाते हैं, कि उन पर तिब का इल्हाम होता था, उस शख्स का बनाया हुआ निजाम तिब और उसके कवानीन आज भी मोतबर और मुस्तनद समझे जाते हैं। 600-700 बरस पहले वो शख्स गुजरा है जब इतने आलात नहीं थे, लेकिन उस शख्स में एक सिफत थी, जब किसी मसले में अटक जाते थे और नहीं समझ में आता था तो छोड़ के नफल की नियत बांध के खड़े हो जाते और सजदे में सर रख कर कहते, ए रब मेरे ऊपर इस मसले को वाज़े फरमा दे। सजदे में पड़ नफल की नियत बांध के सजदों में सर रख, ए मेरे रब मैं जाहिल हूं, मेरे ऊपर इस चीज को मुनकशिफ फरमा। फिर एक दफा, दो दफा, तीन दफा, करते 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 मांगते मांगते का वो चीज उन पर खुलती थी, और ऐसा वो लोगों को फन देकर गए हैं कि आज भी उनके फन को तस्लीम किया जाता है इतनी तहकीकात के बावजूद भी। तो आप भाई बहुत बड़े काम में लगे हुए हैं, बहुत बड़ी जरूरत पूरी करने में लगे हुए हैं। ज़िरात फर्ज किफाया है, तिजारत जायज है, तिजारत करना जायज और ज़िरात करना फर्ज किफाया। अगर लोग तिजारत छोड़ दें तो गुनाहगार नहीं होंगे, लेकिन अगर सारा तबका ज़िरात छोड़ दे तो गुनाहगार हो जाएंगे। अल्लामा खुज़ाई रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि ज़िरात के छोड़ देने से लोग गुनाहगार हो जाएंगे। ये फर्ज किफाया, जैसे
जनाजा सारे छोड़ दें तो मुजरिम हो जाएंगे। तो ज़रात फर्ज किफाया है। बेहतरीन माल वो पालतू घोड़ा है और कतारों में लगे हुए दरख्त हैं। कतारों में लगे हुए दरख्त से मुराद बाग है। सबसे बेहतरीन रिस्क जो अल्लाह ताला किसी को देता है वो घोड़ा और बाग है। और आपने फरमाया जब अल्लाह ताला ने मईशत को उतारा, मईशत को जब आसमान से उतारा तो बरकत को खेती और बकरियों में रख दिया। जब अल्लाह ताला ने मईशत को आसमान से उतारा तो बरकत को खेती और खेती और बकरियों में रख दिया। साद बिन माज रजी अल्लाह ताला ने तशरीफ लाए तो आपने देखा उनके हाथों पर वो कस्सी चलाने के निशान पड़े हुए थे। तो आपने कहा साद क्या है ये? कहा जी ये कस्सी के निशान है, मैं जमीन खोदता हूँ, गोडी करता हूँ। गोडी करते ना उस जमाने में हाथों से करना, तो यार रसूलल्लाह वो मैं खुद करता हूँ, उसके करने की वजह से ये मेरे निशान पड़ गए हैं, बच्चों की रोटी कमाता हूँ। तो आपने उनका हाथ लेकर ऐसे चूमा और कहा इस हाथ पर जहन्नुम की आग हराम है। तो आप एक बहुत बड़े शोबे से मुंसलिक हैं जो, और अल्लाह ताला के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाग बहुत पसंद थे। आप अक्सर जाकर अंसार मदीना के बाग में बैठा करते थे। मुआविया रजी अल्लाह ताला से किसी ने पूछा, एक बद्दू से पूछा तुझे कौन सा माल पसंद है? कहने लगा चश्मा हो, आइनुन खवारा व अर्दुन खर्रारा, चश्मा हो उबलता हुआ, जमीन हो सरसब्ज, और नाजतुन सफरा फी क़िताअतिन खदरा, या बकरियां हो और साथ सरसब्ज चरागाह हो, या खजूरों का बाग हो और उसकी छांव हो। तो कहने लगे अल्लाह के बंदे सोने चांदी का तूने जिक्र ही नहीं किया। उन्होंने कहा अमीरुल मोमिनीन दफा करो, ये भी कोई चीज है, खर्च करो तो खत्म हो जाए, ना करो तो पत्थर की तरह पड़े रहे। तो अल्लाह ताला के महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उन हाथों को चूमा कि इन पर जहन्नुम की आग हराम है। और मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु इतनी बड़ी ज़रात थी कि उनके खेत में 5 लाख मन गंदम होती थी। जिस जमाने में ये ऐसी अकसाम तैयार नहीं हुई थी कि जो एकड़ में 50 मन हो और एकड़ में 60 मन हो, वो एक पुरानी हमने भी थोड़ी सी रखी हुई है बाप दादे की 591, वो बस हम अपने खाने के लिए 2 एकड़ काश कर लेते हैं, 15-20 मन एक एकड़ से वो होती। ये अकसाम नहीं थी और इसके बावजूद 5 लाख मन गंदम उनके फार्म से निकाली जाती थी। और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जब खलीफा बने तो उन्होंने अपने साथ थोड़ा बहुत अपना काम करते थे, तो चलते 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 उनकी सालाना जो आमदन थी वो 40,000 ऊंट थे। 40,000 ऊंट उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के सारा साल वो चरागाहों में चरते रहते थे और रोजाना 20 ऊंट जबा करके मेहमानों को खिलाया करते थे और खुद महीने में एक दिन गोश्त खाते थे। अपनी जात के लिए महीने में एक दिन गोश्त और मेहमानों के लिए रोजाना रोजाना का दस्तूर था, 20 ऊंट रोजाना जबा होते थे और लोगों को खिलाया जाता था। तो अब ये तहकीक और रिसर्च तो सब कुछ है और बड़ी जान भी लग रही है और खुद हम देख रहे हैं कि हमारी 5 मन कपास होती थी, अब वही 30 मन हो रही है, 35 मन तक चली जाती है। हमारी 15-20 मन गंदम होती थी, वो 60-60 मन तक खुद मेरे अपनी जमीन में निकली है। औसत के लिहाज से तो नहीं, लेकिन 2-4-10 एकड़ ऐसे हर दफा देखे कि उनमें 60-60 मन तक गंदम चली गई, 125 मन तक मक्की चली गई है। लेकिन वो जो डॉक्टर साहब ने बात की थी कि जिल्लत तो साथ नहीं छोड़ रही, वो तो उसी तरह छाई हुई है। इतनी फरावानी के बावजूद जिल्लत सरों से जा ही नहीं रही कि उसके लिए एक और निजाम है, उसके लिए और असबाब हैं। इस रिसर्च और तहकीक और तदकीद के साथ एक निजाम और है, वह है अल्लाह उसके रसूल की पसंदीदा तरतीब जिंदगी को भी सीखना और उसको भी अपनी जिंदगी में शामिल करना और उसको लेकर सारी दुनिया में फिरना। इस उम्मत का जो काम है
वो सारी दुनिया के इंसानों को अल्लाह का तारुफ करवाना और अल्लाह के दीन की तरफ बुलाना है। वो पहलू हमारा बिल्कुल खाली हो गया है। मैं मक्का में था तो मुझे एक मिले, इसके पीएचडी थे अर्जियात के, एक जगह खाने पे उनसे मुलाकात। वो मुझसे कहने लगे आपके पाकिस्तान की जो जमीन है, सारी दुनिया में ऐसी जमीन किसी मुल्क के पास नहीं है, जो अल्लाह ताला ने कुदरती इसके अंदर सिफात रखी हैं, दुनिया के किसी खित्ते में ये सिफात मौजूद नहीं। मैंने कहा आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन एक और हमें वायरस लग गया है जिसने हमारी हर शय को बर्बाद कर दिया है, वो बददियंती और ख्यानत का वायरस है, ये जान ही नहीं छोड़ रहा। अमेरिकन सुंडी भी मर गई और कपास के वायरस का भी इलाज होगा। तो ब्यूटी कपास मैंने इस दफा 10 एकड़ काश्त की तजुर्बे के तौर पर, जिस पर सुंडी वैसे ही नहीं आई, वो नहीं आई, हमने 10 एकड़ काश्त किया तजुर्बे के तौर पर, उस पर सारे सीजन में कोई सुंडी का अटैक नहीं हुआ सिवाय लश्करी सुंडी के। तो वायरस को भी कंट्रोल हो गया, सुंडियां भी कंट्रोल हो गई, लेकिन ये जो बददियंती का वायरस लगा है ये मुसीबत खाना बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। जब तक ये अंदर से नहीं निकलेगा, अल्लाह ताला की नजरों से हम गिरते रहेंगे, गिरते रहेंगे, गिरते रहेंगे। कि महबूब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इज़्ज़तुल फ़ैउ दुबला, जब मेरी उम्मत में हुकूमत के अफसरान बददियानत हो जाएंगे और हुकूमत के खजाने को खुद लूटना शुरू कर देंगे, वल अमानत मगनमा, और अवामुन्नास भी बददियानत हो जाएंगे, जिसके पास अमानत रखी जाएगी वो खा जाएगा, वल ज़कात मगरमा, और मालदार लोग बखील हो जाएंगे और ज़कात देना छोड़ देंगे, वतुअल्लिम लिग़ैरिद्दीन, और जब मेरी उम्मत के उलमा का रुख अल्लाह की तरफ बढ़ने की बजाय बादशाहों की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएगा और इल्म दीन को अल्लाह की बजाय दुनिया के लिए हासिल किया जाने लगेगा, वह अता रजुल ज़ौजतहु, और लोग बीवियों के फरमा बरदार हो जाएंगे, वह अक्का उम्महु, और माओं के नाफरमान हो जाएंगे, और अदना सदीकहु, दोस्त को देखकर बाहें फैलाकर गले से लगाएंगे, वह अक्सा अबाहु, बाप को देखकर उनको धक्का देकर रास्ते से हटा देंगे, वह सादल कबील तफासिकहुम, कबीले का सरदार नाफरमान होगा, वह उकरे मर रजुल मखाफत अशर रही, एक दूसरे को इकराम करके भी आपस में बोझ रखा हुआ होगा, मुस्कुराकर भी मिलना होगा, अंदर में नफरत भी होगी, एक दूसरे के शर से बचने की हर एक की नीयत होगी, वह कान रईसुल कौम अरज़लहुम, बड़े बड़े कलीदी ओहदों पर निकम्मे लोगों को बिठा दिया जाएगा, ना अहल लोगों को बिठा दिया जाएगा, वर्तफतिल अस्वातु फिल मसाजिद, मस्जिदों में लड़ाइयां शुरू हो जाएंगी और फिरकावारियत की आग भड़क उठेगी, वहरतिल कायनात वल मआज़िफ, और गाने वालियां मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम हो जाएंगी और गाने वालियां आम हो जाएंगी और मौसीकी चारों तरफ फैल जाएगी और मौसीकी के आलात हर तरफ आम हो जाएंगे, वह शुरबतुल खुमूर, और शराब आम हो जाएगी, वलुबसल हरीर, और मालदार लोग मर्द रेशम इस्तेमाल करेंगे, वलाना आखिर हाजी उम्मत अव्वलहा, और इस उम्मत के आज के लोग पहले लोगों को जाहिल अनपढ़ इस किस्म के लक इसके अलकाबात से नवाजेंगे। जब मेरी उम्मत में ये सब कुछ होगा, जब ये सब कुछ होगा, तो फिर कोई दवा कारगर नहीं, कोई तबीब कारगर नहीं, कोई तदबीर सिरे ना पहुंचेगी, फिर क्या होगा, फल यर्तकबु इंद ज़ालिका रीहन हमरा व ज़लज़लतन व मस्कन व क़स्फ व क़ज़फन व ख़स्फन व आयातिन मुततबिआत, फिर मेरी उम्मत पर जलजले आएंगे, फिर मेरी उम्मत पर हवाएं पागल बन के टूट पड़ेंगी, फिर इनको जमीन में धंसा दिया जाएगा, फिर इन पर पत्थरों की बारिश होगी, फिर इन पर ऊपर नीचे अजाब के कोड़े बरसेंगे, इस तरह अजाब आएंगे जैसे तस्बीह टूट जाए और उसके दाने टप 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 गिरते हैं, ऐसे ऊपर नीचे अल्लाह की तरफ से तंबीहात का एक निजाम चलेगा। जब तक इन बुराइयों से ये निकलेंगे नहीं, उस वक्त तक इन्हें कोई अल्लाह के यहां इज्जत नहीं दिला सकता, ना ये दुनिया बना सकते, ना ये आखरत बना सकते। काफिर और हम में फर्क है, वो जो मर्जी करें, अगर वो दुनिया के असबाब को ठीक इस्तेमाल कर लेंगे तो अल्लाह उनके हक में नतीजा दे देगा। वो जो मर्जी करें, शराब पिए, जिना करें, जो मर्जी करें, सूद खाएं, अगर उन्होंने दो और दो को जमा कर दिया तो अल्लाह चार कर देगा। अगर हम नाफरमानी के साथ उनसे भी ज्यादा दुनिया के मैदान में मेहनत करेंगे तो अल्लाह हमारे नतीजे बंद कर देगा, दो और दो को चार भी नहीं होने देगा, बीच में हाइल हो जाएगा। वला नुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना,
دون العذاب الاکبر لعلهم یرجعون, تمہارا قانون اور ہے, ہم تمہیں تمہارے گناہوں پر دنیا میں جھٹکا دیں گے, تمہیں چھوٹے چھوٹے عذاب دیں گے, بڑا عذاب نہیں دیں گے تاکہ تم توبہ کرو. اور غیر مسلم کے لیے قانون ہے, ذرہم یاکلوا ویتمتعوا ویلہہم الامل فسوف یعلمون, انہیں موت تک چھٹی دے دو, جو کرنا چاہتے ہیں یہ کر لیں, ان کی اکٹھی پکڑ موت کے بعد ہے. تو اس وقت مخلصین کی محنت دنیا کے میدان میں بھی ہے, دین کے میدان میں بھی ہے. آپ کے ریسرچ کرنے والے مخلص ہو کر, جان کھپا کر, دن رات لگ رہے ہیں لگ رہے ہیں لگ رہے ہیں, اور دین کے میدان میں بھی مخلصین ہیں جو جان کھپا رہے ہیں کھپا رہے ہیں, لیکن جو باہر کا مجمع ہے وہ باغی ہو چکا ہے, اللہ کا نافرمان ہو چکا ہے. 100 میں 90 آدمی بے نمازی ہے, 95 آدمی بے نمازی ہے, 100 میں 5 آدمی اٹھ کے سجدہ کرتے ہیں. آپ اپنے ملازم کو سامنے بیٹھے کو 5 دفعہ بلائیں, بات سنو بات سنو بات سنو, وہ ایک دفعہ سر اٹھا کے بھی نہ دیکھے تو آپ کا کیا رویہ ہوگا اس کے ساتھ. اور اللہ تعالیٰ روزانہ 5 دفعہ سور فضاؤں میں ارتعاش پیدا ہو جاتا ہے, حی علی الصلاح حی علی الصلاح حی علی الصلاح, نہ ریڑی والا اٹھتا ہے, نہ سائنسدان اٹھتا ہے, نہ تاجر اٹھتا ہے, نہ مزدور اٹھتا ہے. 95 آدمی بغاوت کا جھنڈا بلند کیے ہوئے ہوں, 700 دفعہ جس حکم کو قرآن میں پھرایا گیا ہو. ایمان کے بعد عبادات میں سب سے زیادہ جس چیز کا تذکرہ ہے وہ نماز ہے, 700 دفعہ اس کا تذکرہ قرآن میں ملتا ہے. ایک سجدے کا انکار شیطان نے کیا, ہمیشہ کے لیے مردود ہوا. تو 700 دفعہ جس حکم کو اتارا گیا اور پھر اسے توڑا جائے, اور نماز کو اللہ تعالیٰ نے عرش پر بلا کر بطور تحفہ کے عنایت فرمایا, اور اس کی عظمت اور اہمیت کو دل میں بٹھانے کے لیے 50 نمازیں دیں, دینی 5 ہی تھیں, 50 سے ابتدا کی, یہ بات بتانے کے لیے کہ بہت بڑا کام تمہیں دیا جا رہا ہے اور تمہارا کام یہ ہے کہ بیٹھ کے اپنے رب کی بندگی کرو. پھر گھٹاتے ہوئے 5 کٹھی کی دیر, چلو بھائی 45 معاف, 5 ایک دفعہ گئے 5 معاف ہوئے, پھر گئے 5 معاف ہوئے, پھر گئے کہاں سے چھٹے آسمان سے واپس جاتے تھے سدرۃ المنتہا, چونکہ موسیٰ علیہ السلام چھٹے آسمان پر تھے, اللہ ہی نے سارا نظام چلایا, موسیٰ علیہ السلام کو کھڑا کر دیا, ملاقات کروا دی, کیا ہوا کب 50 نماز, بہت زیادہ ہیں, واپس جائیں واپس جائیں, کون پڑھے گا, واپس گئے, اچھا چلو بھائی 5 معاف ہیں, پھر واپس آئے, کیا ہوا 5, نہیں بہت زیادہ ہیں واپس جائیں, پھر 5 اور 5 اور 5 اور. جب 5 رہ گئیں تو موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا, یا رسول اللہ زیادہ ہیں واپس جائیں, کوئی نہیں پڑھیں گے ایوب ریسرچ والے, واپس جائیں, 2-4 ہی پڑھیں گے باقی سارے چائے پیتے رہیں گے, یا رسول اللہ واپس جائیں, کہا نہیں اب مجھے شرم آتی, اب نہیں جاتا ہوں. آپ کو ڈر یہ تھا کہ 5-5 معاف ہو رہی, یہ بھی نہ معاف ہو اور میری امت محروم ہو جائے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا چلیں ٹھیک ہے, میری امت پہ تو 2 فرض ہوئی تھی, انہوں نے وہ بھی نہیں پڑھی تھی, آپ کی امت 5 کیسے پڑھے گی. انہوں نے چونکہ تجربہ کیا تھا, وہ اپنے تجربے کی بنیاد پہ بول رہے تھے. بنو اسرائیل پہ 2 نمازیں فرض تھی, فجر کی 2 رکعت, عصر کی 2 رکعت, بس باقی نفل کو جتنے مرضی پڑھے 2 نماز, اور اس میں رکوع کوئی نہیں تھا, اللہ اکبر سیدھا سجدے میں, اور اس میں تلاوت کوئی نہیں تھی, جو کو اپنی کتاب تو یاد ہی نہیں کر سکتے تھے, تورات زبور انجیل نے مٹ جانا تھا, تو اللہ نے اس کا نظام ایسا بنایا کہ اس کو یاد کوئی نہیں کر سکتا تھا. تو لہذا ان کی نماز میں تسبیح ہوتی تھی, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, جو بھی ان کی زبان میں تھا الحمدللہ اللہ اکبر, وہ تسبیح پڑھتے رہتے تھے اور پھر سیدھے سجدے میں چلے جاتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ہماری نماز کو مزین کیا قرآن کی تلاوت کے ساتھ, قرآن کو باقی رکھنا تھا تو اس کے حافظ پیدا فرما دیے. دنیا میں واحد کتاب ہے جو بن سمجھے یاد کی جاتی ہے, بن سمجھے یاد کرائی جاتی ہے, یاد کرنے والا بچہ ہے پاکستانی جس کو پتہ ہی نہیں میں کیا یاد کر رہا ہوں, یاد کرانے والا استاد قاری ہے جس نے عربی کو نہیں پڑھا, اسے کچھ پتہ نہیں میں کیا یاد کرا رہا ہوں, اور اس کی تنخواہ اتنی تھوڑی ہے کہ وہ بیمار ہو جائے تو نزلے کی دوا بھی اپنی تنخواہ میں سے نہیں لے سکتا, اس کے بچے بچے کی شادی ہو تو اپنی تنخواہ میں ایک جوڑا کپڑے لے کر اپنی بیٹی کو نہیں دے سکتا, اتنی قلیل تنخواہ کے ساتھ وہ اپنے آپ کو چٹائی کے ساتھ سی کر بیٹھا ہوا ہے, اور ساری زندگی اس کی ایک کمرے میں گزر جاتی ہے, درسگاہ سے گھر, گھر سے درسگاہ, اتنی بڑی مشقت پر اس کو کس نے آمادہ کیا ہے؟ یہ آسمان کا غیبی نظام ہے جس نے قلوب کو مسخر کر دیا ہے, اور ایک طبقہ یاد کر رہا ہے دوسرا یاد کرا رہا ہے,
जब रूस में कम्युनिस्ट रूस पर थे, बर्जनेफ का दौर था, तो 1982 में मैं गया था इंग्लैंड जमात में, तो वहां चार आदमी मिले, उन्होंने कहा कि हम गए थे रशिया गए थे जमात में, तो जैसे यहां वो कमरा वो दरवाजा होता है उसमें गुजरो तो जो भी कोई चीज स्टील की होती है तो वो टां टां करने लगता है, तो रशिया में मॉस्को एयरपोर्ट पर जो आला था वो कागज पे टां टां करता था कि किसी किस्म का कोई लिटरेचर अंदर नहीं जाना चाहिए। कि एक मलेशियन साथ था हमारे, उसको वो आला लगाए तो वो आला बोले, तो उसके कुर्ता देखा, शलवार देखी, कुछ भी नहीं, उन्होंने उसके कपड़े उतरवा दिए, कुछ भी नहीं। आखिर जब वो उन्होंने जुराबें उतराई तो जुराब के अंदर एक कागज कहीं से फंसा हुआ था जिस पर वाला टों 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 कर रहा था। इस कदर सख्ती। लेकिन मेरे रब का निजाम क्या है, कहा हम एक जगह थे तो एक बच्चे ने हमारा बाजू पकड़ा, ऊपर उसने दाएं बाएं देखा कोई है तो नहीं, कोई नहीं था, तो उसने बाजू पकड़ा और लेके कमरे में गया और दरवाजे बंद करके कुंडियां लगा के मेरे सामने बैठकर कुरान पढ़ना शुरू कर दी जुबानी, और फिर मुझसे कहने लगा इशारे में कि तू भी सुना, तो मैं कि मुझे तो आता नहीं, वही 10 सूरतें आती हैं, तो कहने लगे। फिर हमने वहां पूछा कि आप लोगों ने कुरान को कैसे बाकी रखा, तो उन्होंने कहा कि जब हम पर यह हुआ 1917 में लेनिन में स्टालिन मरा है, 1917 से 1953 तक 1 करोड़ इंसान जबा हुआ और उसमें अक्सर मुसलमान थे, तो कहने लगे हम तहखानों में चले गए और अपने बच्चों को जबानी याद कराया, जबान से जबान, सीने से सीना, सब कुछ मिटा दिया, मस्जिदें बंद कर दी, मदरसे बंद कर दिए, पर कुरान फिर भी जिंदा रहा। तो अल्लाह ताला ने हमें नमाज अता फरमाई जिसमें कुरान की तिलावत है। अब जितनी मर्जी लंबी नमाज हो, अगर कुरान से जरा भी जौक हो तो तबीयत तंग ना पड़ेगी। अब्दुर्रहमान तैमी फरमाते हैं, मैं हरम में बैठा था मक्के में, उस्मान रजी अल्लाह ताला ने तशरीफ लाए, अमीरुल मोमिनीन थे उस वक्त, हज का मौसम, वो आए, उनके दाढ़ी से वजू का पानी टपक रहा था, हाथ में जूता था, एक तरफ जूता रखा और मेरे बराबर नियत बांध के खड़े हो गए, अल्लाह अकबर। कहने लगे मुझे जस्तजू हो गई, देखो क्या पढ़े, तो उन्होंने अलिफ लाम मीम से शुरू कर दिया, पहली रकात अलिफ लाम मीम, सूरत बकरा गई, आले इमरान गई, निसा गई, मायदा गई, चलते चलते मैंने कहा ये कहां जाके रुकू करेंगे, वन्नास पे जाके रुकू किया, एक रकात में सारा ही कुरान पढ़ दी, दूसरी रकात के लिए भी कुछ नहीं बचा के रखा, एक रकात में सारा कुरान। जब थोड़ा सा जी लग जाए तो फिर नमाज एक मरगूब तरीन अमल बन जाता है। जब नमाज का वक्त होता तो हमारे नबी फरमाते बिलाल अरहना बेहा, अरे अजान दे मुझे राहत पहुंचा, मुझे राहत पहुंचा, जो इलत कुर्रतु ऐनी फिस सला, मेरी आंखों की ठंडक है नमाज। अरबी जुबान में जब लज्जत अपने इंतहा पर पहुंचे तो उसे कुर्रतुल ऐन से ताबीर किया जाता है, तो आपने फरमाया मेरी आंखों की ठंडक नमाज है। इतना लंबा सजदा फरमाते थे तहज्जुद में कि आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा मुतअद्दिद दफा सोच में पड़ जाती कहीं इंतकाल तो नहीं हो गया, कहीं विसाल तो नहीं हो गया। इतना लंबा क्याम फरमाते थे कि पिंडलियां सूज कर फट जाती थी और उनमें से खून बहना शुरू हो जाता था। चलो हम इतने लंबे सजदे दें पर अजान पर अयूब रिसर्च बंद तो हो जाए, क्लर्क से लेकर पीएचडी तक सारे नमाज के लिए मस्जिद में मौजूद हों, कि या अल्लाह तेरे दर पर आ गए हाजिर हैं। यह नमाज एक बहुत बड़ा अमल है जो इंसानियत को सिरात मुस्तकीम पर लाता है। जितनी नमाज में ताकत पैदा हो जाती है उतना ही उसके जिंदगी दुरुस्त होना शुरू हो जाती है। बीमार बीज का पौधा भी तो बीमार ही निकलता है, सेहतमंद बीज का पौधा भी सेहतमंद होता है। नमाजियों की 5 किस्में हैं, इब्नुल कय्यिम रहमतुल्लाह ने लिखी हैं। एक नमाजी वो है जो पढ़ता भी है छोड़ता भी है, 3 भी पढ़ लेता है, 5 भी पढ़ लेता है, 2 भी पढ़ लेता है, सारी छोड़ देता है, सारी पढ़ लेता है, ना इसको बेनमाजी कह सकते हैं ना इसको पक्का नमाजी कह सकते हैं। ये इसको जहन्नुम में फेंका जाएगा, ये मुतहाविन है, मुतहाविन। फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लदीन हुम अन सलातिहिम साहून, वैल है उन नमाजियों के लिए, लफ्ज नमाजी आया है तो बेनमाजी इससे मुराद नहीं है। कौन से नमाजी, जो अपनी नमाज से गाफिल हैं,
पड़ी पड़ी ना पड़ी ना पड़ी, आगे कर दी पीछे कर दी कजा कर दी, सफर में जी कोई नहीं घर जाते कट्ठी पढ़ लवेंगे। इस किस्म के जो नमाज के साथ ऊंच नीच होती है इनके लिए वैल है। वैल वैल क्या बला है? एक तर्जमा तो है बर्बादी और एक तर्जमा है ये एक वादी है जिसका जिस वादी का एक एक बिच्छू खच्चर के बराबर बड़ा है। जो एक दफा डसता है तो 40 साल तक आदमी उससे तड़पता रहता है। तो एक तो वो हैं जो कभी पढ़ लेते हैं कभी छोड़ देते हैं, मर्जी के हैं, तो इनको बेनमाजी वाली पकड़ तो नहीं होगी लेकिन जाएंगे ये भी आग में। इस शख्स की नमाज इसकी जिंदगी को नहीं बदलेगी। दूसरा नमाजी है जो 5 वक्त का एहतमाम करता है, बाकायदगी से नमाज पढ़ता है लेकिन नमाज के अंदर और बाहर बराबर है, गाफिल होकर नमाज पढ़ता है, ना उसको अंदर का पता ना बाहर का पता है। जिस गफलत के साथ वो फाइल पे बैठा था उसी गफलत के साथ वो सफ में खड़ा होता है, जिस बेध्यानी के साथ वो घर से निकला था उसी बेध्यानी के साथ वो नमाज में खड़ा होता है, लेकिन पढ़ता 5 वक्त है। ये मुआकब है, मुआकब ये नमाज के छोड़ने या गफलत की वजह से जो पकड़ है उसमें नहीं आएगा लेकिन इसकी डांट डपट होगी, तंबीह होगी, मुआकब। इसकी नमाज भी इसकी जिंदगी पर असरअंदाज नहीं होगी। इसमें वो जवाब आ गया है जो नमाज पढ़ के भी लोग रिश्वत लेते हैं, नमाज पढ़ के भी लोग गालियां देते हैं, नमाज पढ़ के भी लोग ये करते हैं, ऐसी नमाज का क्या फायदा? ये बात तो गलत है। ऐसी नमाज का फायदा ये है कि नमाज ना पढ़ने की सजा नहीं मिलेगी, गाली देने की सजा मिलेगी, नमाज ना पढ़ने की सजा मिलेगी। ये उससे बदरजाह बेहतर है जो गालियां भी देता है नमाज भी नहीं पढ़ता, दो जुर्म हो गए। जो रिश्वत भी लेता है नमाज भी नहीं पढ़ता उसके दो जुर्म हो गए। कुरान का दस्तूर है فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ। राई के बराबर अच्छाई कर लो तो उसका अजर मिलेगा, राई के बराबर बुराई कर लो तो उसकी सजा मिलेगी। अब उसमें से अल्लाह जिसको चाहे माफ कर दे। तो ये एक हमारे यहां बात चली, क्या फायदा जी ऐसी नमाज का, क्या फायदा ऐसी नमाज, ऐसे हज का क्या फायदा, ऐसे रोजे का क्या फायदा, सारा दिन हेरा फेरी करते हैं, ऐसे रोजे का क्या फायदा? इस रोजे का इतना फायदा है कि ना पढ़ने ना रखने की सजा नहीं मिलेगी, ये फायदा है। ये कोई थोड़ा फायदा नहीं, बहुत अजीम फायदा है, बहुत बड़ा फायदा है। तो किसी गुनाह की वजह से किसी नेकी को छोड़ने का हुक्म नहीं है और किसी नेकी के गुरूर में आकर किसी गुनाह के करने का हुक्म नहीं है। इफरात व तफरीत से बचकर चलने का नाम इस्लाम है। किसी नमाजी से कोई गलती हो जाए तेरी नमाज का क्या फायदा? कोई दाढ़ी वाला गलती कर ले तू दाढ़ी रख के झूठ बोलता है तो मैं कहता हूं दाढ़ी मुंडाने से फिर झूठ बोलना हलाल हो जाता और साड़ी तो ये खैर है तुसी दाढ़ी रख के झूठ बोली जाते हो, क्यों? तेरा कलमा मेरा कोई वखरा है? भाई झूठ का हराम होना दाढ़ी की वजह से तो नहीं, झूठ का हराम होना तो कलमे की वजह से है। सच की पाबंदी दाढ़ी की वजह से नहीं है, सच की पाबंदी तो कलमे की वजह से। अदल व इंसाफ का तकाजा कलमे की वजह से है ना कि दाढ़ी की वजह से। उनका जी दाढ़ी रख के गुनाह करें फिर बड़ी बुरी बात है, तो मैंने कहा कलमा पढ़ के जो गुनाह करते हो वो बुरी बात नहीं, शर्म हया के तकाजे कलमे के साथ मुतालिक है, शर्म हया का जोड़ कलमे के साथ, और जितने भी हलाल और हराम के तराजू हैं वो कलमे के साथ हैं, उसका हिस्सा है दाढ़ी। यानी कि दाढ़ी की वजह से शरीयत ज्यादा सख्त हो गई है या नमाज की वजह से मेरे ऊपर हुक्म ज्यादा है और आपके ऊपर कम है, दाढ़ी रखने की वजह से मेरे ऊपर सच बोलना फर्ज ऐन हो गया और न रखने की वजह से मेरे लिए हलाल हो गया, ये बात तो नहीं है। तो दूसरे दर्जे का नमाजी जो है तो पाबंद लेकिन गाफिल होकर पड़ता है। तीसरा दर्जा नमाजी उस वो है जो नमाज का एहतमाम भी करता है और कोशिश भी करता है कि मैं ठीक ठीक पढ़ूं, अल्लाह के ध्यान से पढ़ूं, तो कभी घर के सामने कभी अल्लाह के सामने, बस इस तरह वो घूमता रहता है डोलता रहता है कभी इधर कभी उधर कभी इधर कभी उधर, लेकिन कोशिश करता रहता है। ये माफून अन हो, ये है जिससे अल्लाह दरगुजर फरमाएगा। तो ठीक है कोशिश की है, कोशिश की है। अभी तक नमाज पर जो कुरान के वादे हैं तन्हा अनिल फहशा वल मुनकर और नहनु नरज़ुकु क़बल आक़िबतुल तक़वा और क़द अफ़लहल मुमिनूना अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, कामयाब हो गया नमाज पढ़ने वाले और रिस्क मिलेगा नमाज पर और बुराई से निकल जाओगे नमाज पर, अभी वो दर्जा नहीं आया। चौथा दर्जा आ गया है वो जिस पर नमाज अपनी ताकत के साथ उभर कर आती है।
वायरस से बची हुई नमाज है। वो क्या है, जब आदमी कहता अल्लाहु अकबर तो उसके बाद वो सबसे कट जाता है और सिर्फ अल्लाह की जात के सामने वो मगन होके खड़ा हो जाता है। ये है कुरान का मुखातब नमाजी, और ये वो नमाज है जो उसको बुराई से भी रोकेगी, बेहयाई से भी रोकेगी। ये वो नमाज है जो उसके नामुमकिन को मुमकिन करके दिखा देगी। इस नमाज पर वो निजाम चल सकता है जो सारी दुनिया के इंसान नहीं चला सकते, कि अल्लाह अकबर फिर और कोई याद ना रहे, फिर बस अल्लाह ही हो। उरवा बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फोड़ा निकला है पांव में, वो आगे बढ़ना शुरू हुआ तो तबीब ने कहा काटना पड़ेगा वरना ये सारा जहर फैल जाएगा। तो कहने का काट दो, उनका फिर आप कोई नशा पी लें ताकि काट दें। तो उन्होंने फरमाया ईमान और नशा एक पेट में कभी जमा नहीं हो सकता, जिस पेट में नशा जाता है उससे ईमान निकल जाता है। मैं नमाज शुरू करता हूं तुम काट लेना। तो ऐसे बैठ कर उन्होंने पांव यूं करके फैला दिया और नमाज की नियत बांध के बैठ गए। तो उस जमाने में वो तेज धार आले से काटते थे, फिर उस पर गर्म तेल फेंकते थे ताकि सारे ऊपर वाले जख्म जल जाएं और खून बहना बंद हो जाए। तो इतने दो तकलीफ दे अमल, पहले काटा गया, फिर तेल डाला गया, फिर पट्टी, इस सब के दौरान उनके जिस्म में जुम्बिश भी नहीं हुई। सलाम फेरने के बाद फरमाने लगे मुझे कुछ पता नहीं चला तुमने कब काटा और कैसे काटा। फिर अपने पांव को देखकर फरमाया अल्लाह तू गवाह रहना, मेरा ये पांव कभी भी तेरी नाफरमानी में नहीं उठा। ये वो नमाजी है जिसकी नमाज पर अल्लाह ताला के वादे हैं, नमाज पढ़ोगे ये हो जाएगा, नमाज पढ़ोगे दरवाजे खुल जाएंगे, नमाज पढ़ोगे जन्नत मुजयन हो जाएगी, नमाज पढ़ोगे फतूहात के दर खुलेंगे, नमाज पढ़ोगे रिस्क खुलेगा, नमाज पढ़ोगे बुराई से निकलोगे, नमाज पढ़ोगे अल्लाह की गैबी ताइब तुम्हें शामिल हो जाएगी, नमाज पढ़ोगे नामुमकिनात तुम्हारे लिए मुमकिन हो जाएंगी। ये वो मकाम है जहां पर आकर अल्लाह ताला का गैबी निजाम हक में हो जाता। पांचवा दर्जा है जो बहुत खाल खाल लोगों को मिलता है, जो अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि नमाज आंखों की ठंडक बन जाए, नमाज राहत बन जाए, नमाज सारी थकन दूर कर दे, जुअलत कुर्रतु आइनी फिस सला, नमाज आंखों की ठंडक बन जाए। ये मुकर्रबीन लोग, वो 22वें ग्रेड के लोगों को यह नमाज मिलती है। जब वो अल्लाह अकबर कहते हैं तो फिर वो सारी दुनिया से गाफिल हो जाते हैं। अबू रहाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिहाद के सफर से वापस आए, या किसी सफर से, सिर्फ सफर का लफ्ज है, तो जब रात को कमरे में बीवी के साथ खलवत में आए तो कहने लगे दो नफल पढ़ लूं फिर बैठता हूं। कहने लगे पढ़ लो। दो नफल जो शुरू हुए, रात ढलते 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 ढल गई और अबू रहाना के नफल खत्म ना हुए, यहां तक कि मुअज्जिन की अजान पर जाकर उन्होंने नमाज खत्म की, सलाम फेरा तो उनकी बीवी ने कहा अबू रहाना ये क्या जफा है, पहले सफर की जुदाई फिर कमरे में रहकर ये मेरे ऊपर ज्यादती, क्या मेरा हक नहीं था। कहने लगे मुझे अल्लाह की कसम मैं भूल गया। कहने लगे अल्लाह के बंदे एक कमरे में बैठकर तू कैसे भूल गया, ये हमारे तो लोग चिल्ले में जाते ना वहां भी रोज फोन बीवियों को करते हैं कि यार ठीक है आज की पकाए ने, पालक पकाए, चिल्ले में जाकर भी ये जो मोबाइल फोन रोज रोज। एक मौली साहब साल लगा रहे थे मेरे पास, कहने की बीवी का खत नहीं आ रहा बड़ा परेशान। मैंने कहा अच्छा ठीक है दुआ करो। तो कोई एक 15-20 दिन गुजरे तो मैं गुजरा तो वो मौली साहब जो थे ना ऐसे लेटे हुए, अमेरिका से आए थे साल लगाने के लिए जमात, तो लेटे हुए लेटे लेटे हंस रहे थे। आप यकीन माने मुझे कुछ पता नहीं लेकिन मैंने अंदाजा लगाया कि लगता है खत आ गया। मैंने कहा मौली साहब क्या बेगम का खत आ गया। कहने लगे हाँ आ गया। और यहां एक कमरे में उनको याद ही कोई नहीं हुआ मेरे पास कोई है। तो वो कहने लगी अल्लाह तेरा भला करे तुझे मैं कैसे भूल गई, तेरे बराबर तो बैठी हूं। कहने लगे जब मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया तो मेरे आगे जन्नत खुल गई, मुझे कुछ याद नहीं रहा। ये भी नमाज का एक दर्जा है। पर चलो ये ना सही, इतना तो हो, कोई उधेड़ बन तो हो, कुछ उधेड़ बन तो हो, उधेड़ ना ही उधेड़ ना, बखिए उधेड़ के रख दिए, कुछ बुने कुछ उधड़े,
इतनी तो हो जाए नमाज कभी अल्लाह के सामने कभी घर के सामने, जब ऐसी ना पढ़ सकें तो फिर बाद में ना। इसलिए तो है जब आप सलाम फेरते तो कहते थे अल्लाह अकबर, फिर कहते थे अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, मेरे मौला मुझे माफ कर दे मुझे माफ कर दे मुझे माफ कर दे। कौन सा गुनाह किया है जिस पर माफी मांगी जा रही? ये किया है कि जैसे तेरे सामने खड़ा होना था मैं नहीं खड़ा हो सका, मुझे माफ कर। जैसे तेरे सामने सजदों की जरूरत थी मैं वैसे सजदे नहीं कर सका, या अल्लाह तो मुझे माफ कर। तो अल्लाह ताला आपको वो सुझाएगा, वो इल्म आप पर खोलेगा, जैसे आज का यहां का बड़ा डॉक्टर वो है जो यूरोप से अमेरिका से डिग्री लेकर आ रहा हो, फिर एक वक्त आप अपनी आंखों से देखेंगे कि वहां से दुनिया उड़ उड़ कर आएगी और आपसे सीखेगी कि हमें भी बताओ। 700 साल तक स्पेन मरकज नहीं रहा, कोर्तुबा के यूनिवर्सिटियां भरी होती थी सारी दुनिया के तलबा से, बगदाद की यूनिवर्सिटियां भरी होती थी सारी दुनिया के तलबा से, खिंच खिंच कर इंसानी हजार बरस तक इंसानों को कानून दिया है, जिंदगी के रास्ते बताए हैं। 200 साल से जवाल हुआ है तो हम इतने एहसास से कमतरी का शिकार हो गए कि जैसे हमारे पास कोई सरमाया कोई नहीं। तो मेरे भाइयों, इन जो मैंने 15 बातें अल्लाह के महबूब की बताई, जब ये बातें उम्मत में आ जाएं तो उन पर मुखलिसीन भी हों, मुवहिदीन भी हों, मुसद्दिकीन भी हों, जान खपाने वाले भी हों, जब तक मुआशरे का रुख अल्लाह की तरफ नहीं फिरता तो ये सारी मेहनतें इनको अजर मिलेगा। मुआशरे का रुख खैर की तरफ फिरे बगैर अल्लाह का गैबी निज़ाम हमारे हक में नहीं हो सकता। तो 95% मुआशरा तो बागी है, तो ऐसे मुआशरे को जैसे खरे बीज की तलाश जरूरी है, खरे इंसान बनाने भी जरूरी है। सिर्फ बीज बनाने से काम नहीं बनेगा, इसके साथ साथ इंसानों को बनाना भी जरूरी है। तबलीग में ये एक तसव्वुर दिया जा रहा है इनकलाब का, कि अल्लाह ताला ने दीन को कलमे को हमेशा जो कुरान में तशबीह दी है ना, वो दी है कभी दरख्त के साथ कभी बाग के साथ। मثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه। खेती से तशबीह दी है, दरख्त से तशबीह दी है। इस्लामी इनकलाब कोई ऐसा नुस्खा नहीं है कि मेरे हाथ में ताकत आए और मैं सब लोगों को सीधा कर दूं, ऐसा कोई नुस्खा इस्लाम में कोई नहीं है। आप मुझसे ये मुतालबा करें मौली साहब कल तक डॉक्टर अफजल वाली डिग्री ले लो वरना तेरा सर उड़ा दिया जाएगा या तुझे 10 करोड़ दिया जाएगा, दोनों चीजें मेरे लिए बेकार हैं। कि डॉक्टर अफजल साहब की डिग्री एक मेहनत का नाम है ना कि एक लेबल का नाम है, उस पर उनकी पिछले 30 बरस की मेहनत है तब जाकर वो एक सतह पर पहुंचे। मुझसे आप कैसे कह सकते हैं कि मैं 30 बरस को एक दिन में तय कर लूं? नहीं हो सकता। जितना ये नामुमकिन है इतना ही ये नामुमकिन है कि फैसलाबाद के इस मुआशरे को कहा जाए कि तुम सारे मुत्तकी बन जाओ वरना तुम्हें सूलियों पे लटका देंगे, या तुम सबके लिए सोने चांदी के घर बना देंगे, इनको सोने के घर बना के दें ये फिर भी तकवे पे नहीं आ सकते, और इनको आप सूलियों पे लटका दें ये फिर भी तकवे पे नहीं आ सकते। कि तकवा किसी लेबल का नाम नहीं है, तकवा एक सिफत है जो मेहनत करते करते बिस्यार सफर बायत ता पुख्ता शवद खामे, एक लंबे सफर के बाद ये चीज हासिल होती है। तो जैसे एक बीज को बनाने में कितने साल लगते हैं, फिर उसको जमीन में बोने में, फिर उसको दरख्त बनने में, फिर उसको फल देने में, एक तदरीज है। इंसानों को इंसान बनाना एक तदरीजी निजाम है, ये ताकत का निजाम नहीं, ठीक हो जाओ सारे नहीं हो सकता। बच्चा पैदा होते ही लोग रिश्ता नहीं तलाश करते, बच्चा पैदा होते ही लोग दूध तलाश करते। कोई दीवाना ऐसा नजर नहीं आएगा जो बच्चे की पैदाइश के साथ ही रिश्ता ढूंढना शुरू कर दे। 20 बरस बाद की बात को आज को नहीं ढूंढता, अनपढ़ से अनपढ़ भी कहता दूध ले आओ किसे पशु दूध ले आओ। तदरीज चलते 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 एक वक्त आएगा जब ये खुद ही शादी के काबिल हो जाएगा। बीज बोते ही अगले दिन जाके कोई नहीं फल देखता,
हाँ, हर कोई इंतजार करता है, अच्छा जी एक साल गुजर गया, दो साल गुजर गए, तीन साल गुजर गए, अब इंशाल्लाह अगले साल फल आ जाएगा जी, तीन साल के बाद आप फल लेंगे जी। हमने बाग लगाया था कोई 30-32 एकड़, तो अभी चंद पहले की बात, मेरा छोटा भाई माली से पूछ रहा था, उन्हें था फल कदा लेना है कि जी हाली दो साल देर है। तो उसने कोई नहीं कहा यार असी बड़ी देर ना लाया, सानू हुणे फल चाहिए। अच्छा भाई ठीक है, तदरीज कायनात का एक ऐसा मुहकम कानून है जिसको नहीं तोड़ा जा सकता। लेकिन दीन के मामले में हम जज्बाती हो जाते हैं, इसमें अभी हो जाए, अभी हथेली पे सरसों जमा दे। रामा मेरे गांव के साथ ही कस्बा है रामा, तो वहां मैं जमात में गया था, तो एक वहां साहब थे, वो बड़े जोश में आ गए, तुम तबलीग वाले बिल्कुल, तुम्हारे अंदर ना कोई ईमानी गैरत है, मेरे हाथ में ताकत दो, मैं एक दिन में सबको सीधा कर दूं, तुम्हारे पास इतने लोग इकट्ठे हो गए, तुम सारे इस्लामाबाद का रुख कर दो तो इनकलाब आ जाएगा, तुम कैसे लोग इकट्ठे करते हो चले जाते हैं, मेरे हाथ में ताकत हो, मैं सबको एक दिन में सीधा कर दूं। बीच में एक आदमी बोला, मियां साहब तुहाडे पुत्र नमाज पढ़ दे रखे हो तो कोई नहीं पढ़ दे के, पहले उन्हें तो पढ़ा लो। डंडे से तो औलाद नहीं मानती। मैं जब स्कूल में था सेंट्रल मॉडल 69 तक मैं रहा, 64 से 69 तक मैट्रिक वहीं से किया था, छठी से 10। तो हमारे एक वार्डन आ गए थे हॉस्टल के, तालिब हुसैन मरहूम, बड़े नेक उस्ताद थे, लेकिन उस वक्त हमारी सोच फासिद, तो हमें बिल्कुल जहर लगते थे। उन्होंने नमाज को लाजमी करार दे दिया, हाजिरी होती थी मगरिब की नमाज में और इशा की नमाज, दो नमाजों में हाजिरी होती थी। तो इशा की नमाज हो रही थी, मैं सबसे पिछली सब में खड़ा था, मेरे बराबर में एक लड़का मुरीद के का आके खड़ा, मेरा रूममेट था, एक साल मुझसे पीछे था, तो उसने आकर नमाज की नियत बांधी, चार रकात नमाज फर्ज इशा वास्ते तालिब हुसैन दे, अल्लाह अकबर। हाँ जी, वो मेरी नमाज भी टूट गई, और मैं कहो एक ही की थी, मैं तो तालिब हुसैन दी पढ़ता पे, रब दी तो पढ़ता कोई। तो हम लोग जो कहते हैं हुकूमत तुम तबलीग वाले ऐसे बस मरी मरी बातें करते हो, डंडा हाथ में सबको सीधा कर, वो ऐसे सीधे होंगे जैसे वो सीधा हुआ था, तब वास्ते तालिब हुसैन दे, अल्लाह अकबर। अफराद को बनाना पड़ता है, हुक्म से नहीं बनते, अफराद तैयार किए जाते हैं, और तैयार हर ईंट को अलग अलग पकाया जाता है, हर ईंट अलग अलग आग मांगती है, तब जाकर वो तैयार होती है, फिर जाकर वो दीवार पे लगती है। ऐसे ही मुआशरे को ईमानी उसूलों पर लाने के लिए हर मर्द औरत पर अलग मेहनत करना होगी, वरना अल्लाह नबियों को शुरू में ही दे देता मौजज़े, फूंक मारते सारे ठीक हो जाते। मौजज़ात नहीं दिए गए, मौजज़ात दिए गए कुव्वत को बताने के लिए, ऐसा कोई मौजज़ा नहीं दिया गया कि एक नजर डालें और सब सारे ईमान ले आए, अल्लाह के नबी से बढ़कर किसकी नजर होगी। चूंकि हमारे यहां एक तो जहालत है, और जहालत का इलाज कोई नहीं, सारी सारे मरस का इलाज है, पर जहालत का इलाज कोई नहीं। और हम हिंदुइज्म से आए इस्लाम में, तो योग का एक तसव्वुर है, उनके करतब, उनके करिश्मे और उनकी वो अजीब गरीब हरकात सकनात, उसी पर हम विलायत को भी तोलते चले गए। और कुछ हमारे यहाँ चूंकि इल्म हदीस का कोई ना कोई पहचान है, ना मारफत है, ना कुरान से मुनासबत है, तो जिसने जो लिख दिया वो ये डाइजेस्टों ने, कच्चे पक्के रिसालों ने इंसानी अकायद को बहुत ज्यादा मुतासर किया। कजो तो हिक्के नजर नाल बेड़े पार हो जाते, हिक्के नजर नाल बंदा किनारे लग जाए। मैं चलो हिक्के नजर नाल कोई बीत बना दो, हिक्के नजर नाल कोई डॉक्टर अफजल तो बना दो, हिक नजर पाई तो डॉक्टर शुएब बन गया, चलो भाई है। कल कहीं कोई देखा कि एक नजर से डॉक्टर शुएब जैसा मेहनती आदमी और मुहक्किक पैदा हो जाए, या आप सारे माशाल्लाह अपने लाइन के माहिर लोग बैठे हुए, आपकी जिंदगियां लग गई तब जाके एक दौलत नसीब हुई। दीन इससे खरबों गुना कीमती दौलत है, एक नजर से अल्लाह दे सकता है किसी को? अल्लाह के महबूब से बड़ी नजर किसकी होगी? अल्लाह के महबूब से ताकतवर तासीर सोबत किसकी होगी? और आपको कितनी तमन्ना थी कि कुरैश मेरी कौम ईमान ले आए, कौम ने निकाला, ईमान नहीं लाए। 250 आदमी टोटल मुसलमान थे जब आप मक्का छोड़कर तशरीफ ले, 250 टोटल, 13 बरस की मेहनत में 250 आदमी। ये जमाना
करिश्मात का नहीं है, मोजजात का नहीं है, असबाब का जहान है, इंसान बनाने पड़ते हैं। और इंसान बनता है मस्जिद में जाकर, मस्जिद है जो इंसान को इंसान बनाती है, मस्जिद की जिंदगी, मस्जिद का माहौल है जो इंसान को इंसान बनाता है। जिससे लेबोरेटरी में आकर साइंस खुलती है, मस्जिद में जाकर इंसानियत खुलती है। ये पहला घर अल्लाह ने जमीन पर बनाया तो मस्जिद को, इन अव्वल बैतन वुदिअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्का मुबारकन, पहला घर जो हमने जमीन पर बनाया है वो बैतुल्लाह को बनाया है, मस्जिद को बनाया। हमारे नबी जब मदीने में गए, सबसे पहले कुबा में गए तो मस्जिद बनाई, मदीने में पहुंचे तो मस्जिद को बनाया, फिर उम्मत का ताल्लुक मस्जिद के साथ जोड़ा। ये ताल्लुक इंसानों को इंसान बनाता है। तो भाई तबलीग का तसव्वुर इंकलाब ये है कि एक एक दाने को बनाया जाए, और दाने को ताकत से नहीं बढ़ाया जाता, दाना अपने कुदरती एक निजाम के साथ बढ़ता है, फिर खुद ब खुद वो दरख्त बनकर ऊपर तक चला जाता है। ऐसे ही इंसानों को इंसान बनाने के लिए एक मेहनत है, जब उस धारे में डाल दिया जाता है तो आहिस्ता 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 वो खुद इंसानियत के मराहल को तय करते हुए फलदार बन जाते हैं। तहरीकों में शोर व शगब होता है और मुस्बत काम खामोशी से होते हैं। दरख्त मुस्बत कामों में यह फर्क है, मनफी कामों में शोर होता है, हंगामा होता है, नतीजा कोई नहीं होता। मुस्बत काम चुप करके होते हैं, खामोशी से फूल खिल जाता है और अपने आप महकना शुरू कर देता है। खामोशी के साथ दरख्त सायादार बन के फैल जाता है। रोजाना बढ़ता है पर पता नहीं चलता, रोजाना कद आवर होता है पर शोर नहीं होता। बच्चा माँ की गोद में रोज बढ़ता है पर पता नहीं चलता, और वो 6 पाउंड का होकर वो 50 किलो तक चला जाता है और पता नहीं चलता, शोर नहीं होता। मुस्बत काम ऐसे खामोशी के साथ अपना सफर शुरू करते हैं और वो एक जिंदगी को अपनी लपेट में ले लेते हैं। एक अरसे के बाद मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह ने तहरीकी रास्तों से हटकर मुस्बत रास्तों पे काम शुरू किया। 6 बर्र-ए-आज़म में अल्लाह ने तबलीग की मेहनत को मुतारफ करा दी। ये मैं आपको किसी अकीदत की वजह से नहीं कह रहा हूं कि मुझे दीन का तारुफ तबलीग के जरिए से। हमारा बैकग्राउंड एक जिम्मेदार फैमिली है, और ऐसी फैमिली जो लोकल, हम मुहाजर फिर भी कुछ आए थे तो कुछ उनको सूझबूझ थी, हम लोकल पंजाब के, हमें लोग जांगली कहते, हम जांगली लोग थे, जंगल में रहते। मुझे समझ में नहीं आता था लोग हमें जांगली क्यों कहते हैं। फिर मुझे पता चला मेरे बाप के इंतकाल पर ना, ताजियत के लिए हमारे एक आया आदमी, कहाँ से, शुजाबाद हमसे कुछ 60-70 किलोमीटर ना, वो ये विहाड़ी से आगे है लुडन, वो दुल्तानों से हमारे तालुकात थे। तो वहां से एक आदमी आया ऊंट पे सवार, उम्र कितनी थी, 82 साल, ऊंट पे बैठकर लुडन से वो कुछ 50 किलोमीटर का सफर करके आया। मुझसे कहने लगा मैं तेरे दादे दा नौकर, मैंने पता लग गया भाई अल्लाह बख्श मर गया है, मैं आया परचावन तो मेरे हाथों का बाल आए। उसने ये उकदा खोला का ये सारा जंगल होता था और जमींदारा कोई नहीं होता था, जमीनें थी जंगल, और जंगल में हम तुम्हारी भैंसे चराते, गाय चराते, रावी हमसे करीब है, कम सुबह जाते थे शाम को लेकर आते थे। जंगल में का मैंने यहाँ शेर भी देखे हैं, हिरन भी देखे हैं, सब कुछ मैंने यहाँ देखा हुआ है। तो तुम लोग, उस दिन मुझे समझ में आ गई है हमें लोग जंगली क्यों कहते हैं। और फितरत क्या थी, वो 82 साल का हो गया था। मैं कह चाचा हूं तो तू बिल्कुल किनारे लगा खला, हूं तो दाढ़ी रख ला, इतनी तेरी उम्र हो गई, आखना का पुत्र रख तो लवा, सारी जिंदगी चोरियां कीतियां ते हुण तौबा तो कर लई है, पर किसे किसे ले कुकड़ हाले भी लुका लेना, ते मुड़ मैं दाढ़ी नाल लपीगा तो बड़ा भैड़ा काम। ऐसे हमारे नौकर होते थे कि 82 साल की उम्र में कहा कुकड़ हाले भी मैं लुका लेना, हाथ चाह जाए। तो हमें तो कोई दीनी बैकग्राउंड था नहीं, तबलीग की मेहनत को अल्लाह ने जरिया बनाया और एक रुख मिला। तो अब ये ना समझे कि मैं उस अकीदत की वजह से तबलीग की अहमियत को बता रहा हूं। मैं, अल्लाह ने मुझे 6 बर्र-ए-आज़म का सफर कराया, इसी दावत की निस्बत से कराया, और फिर हर घाट को देखा, चखा, पिया भी, उतरा भी। ये तबलीग एक अनोखा ही काम है जो अल्लाह ने उम्मत को दिया है, पिछली सदियों में ऐसा काम नहीं हुआ जिसने उम्मत के तमाम तबकात को ऐसे लपेटा है। जब 1996 में हम शोबिज के लोगों में दाखिल हुए, क्रिकेट वालों में दाखिल हुए, तो एक अदाकार मुझसे कहने लगा, तौबा करके कहने लगा, मौल साहब बस अब हिदायत आ जाएगी, अब दीन फैल जाएगा। मैंने कहा कोई इल्हाम हुआ? कहने लगा नहीं,
हम लोग हैं बुराई के प्रोड्यूसर, जब हम तौबा कर गए अब सारे लोग ही तौबा कर जाएंगे, हमसे बुराई फैलती है का हम अल्लाह का डर पैदा हो गया है तब सारे लोग तौबा करेंगे। तो अल्लाह ताला ने इस तरह इसको चुपके से पहले दीमक की तरह बातिल के अंदर इसको ऐसा दाखिल किया है कि अंदर से सारी इमारत खोखली करके रख दी। अगरचे आज भी शक्ल नाफरमानी की ज्यादा है लेकिन अल्लाह ताला ने हक के ग्राफ को बढ़ाया हुआ है, यूं जा रहा है। और उम्मत के तमाम तबकात के अंदर अल्लाह ने इस मेहनत को दाखिल किया। परसों के अखबार में मैंने यूसुफ को देखा सजदा करते हुए, तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि जब ये 3 साल पहले आया था मुसलमान हुआ तो उसने मुझसे कहा कि मैं ये क्रॉस बनाना मेरी मजबूरी है, मैं अभी इस्लाम जाहिर नहीं कर सकता, तो ये मैं करता रहूं। जो मैंने कहा करते रहो कोई नहीं, इसके करने से क्या, तुम मक्खी उड़ाने की नीयत कर लो, मक्खी उड़ा रहे हैं आप तो क्रॉस की नीयत ही खत्म हो जाएगी। तो ये वो लोग थे जो हमें अपने दरवाजे पे नहीं खड़ा होने देते थे, ऐसा तकब्बुर था। जब मैं पहली दफा सईद अनवर के घर गया तो कोई मेरे ख्याल 1.5-2 करोड़ तो सिर्फ उसके पोर्च में खड़ा हुआ था, ऐसी अजीब और गरीब किस्म की गाड़ियां, तो इतनी छोटी उम्र में इतना रिस्क भी मिल जाए, इज्जत भी मिल जाए, तो तकब्बुर तो आप ही आ जाता। तो इन लोगों में ऐसे दीन का पहुंचना और उनका दीन की तरफ आना ये एक आसमानी निजाम है, इसके पीछे कोई इंसानी ताकत कोई नहीं है, ये अल्लाह का अपना गैबी निजाम है जिसने जेर जबर करने का इरादा कर लिया है बातिल कुवतों को। तो अल्लाह की सुन्नत यह है कि आहिस्ता आहिस्ता लाता है, आहिस्ता आहिस्ता बात को अल्लाह ताला ऊपर चढ़ाता। तो तमाम तबकात इंसानियत में अल्लाह ने इस मेहनत को दाखिल किया। तो आप भाइयों की खिदमत में गुजारिश है, अपने तहकीकाती कामों के लिए वक्त निकालो, जहां अच्छे बीज तैयार करने हैं वहां अच्छे इंसान भी तैयार करने हैं, ये अधूरा काम हो। हम उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हमारे जिम्मे इंसान बनाना भी है, खुद भी इंसान बनना है, औरों को भी बनाना है, और इंसानियत के लिए सहूलत की राहों को भी हमवार करना है, अपने शोबे के साथ भी इंसाफ और इंसानियत की भी खिदमत करनी है, उनको भी अल्लाह के करीब करना है, वो एहसान आजीम है। दुनिया में तबलीग से बड़ा वेलफेयर का काम कोई नहीं है, जो देखने में कुछ भी नहीं नजर आता लेकिन ये वो वेलफेयर सोसाइटी है जो इंसानों को जहन्नम से हटाकर जन्नत के रास्ते पर डाल देती है।